हाय फ्रेंड्स, आपका वेलकम है का हाथ की सफाई। देखिए, आज मैं आपके सामने क्या लेके आई हूँ। मेरे पास है यहाँ पे एक फ्रीडम ऑफ बर्ड, जिसमें है बर्ड लेकिन फ्रीडम नहीं है। बर्ड है, एक पिंजरे में है। यहाँ कुछ नहीं, एक सिंपल पोस्टर, और हमने इसको किया बंद। क्या आपको अच्छा लगेगा अगर आपको कोई पिंजरे में कैद कर दे? मुझे तो अच्छा नहीं लगेगा। तो क्या करें? क्या करें? बोलते हैं एक गीली गीली छू। गीली गीली छू होके क्या होगा? अगर हम किसी को पिंजरे में कैद कर देंगे तो ना उसे अच्छा लगेगा, और अगर हमें कोई बंद रखेगा तो हमें भी अच्छा नहीं लगेगा। आजादी हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, तो हम करते हैं सिर्फ गीली गीली छू, और उसमें से पिंजरा बाहर निकाल देते हैं और बर्ड फ्री हो जाता है। अब फ्रीडम ऑफ बर्ड, अब ये बर्ड आजाद है।